तो गाइस जनवरी की आज 23 तारीख है। हमारे यहाँ तो आज हो रही है बूंदाबांदी। सुबह से मौसम बादलबाजी का हो रहा था, तो कहाँ कहाँ गाइस बारिश पड़ रही है इस टाइम कमेंट में ज़रूर बताएं। यहाँ तो मौसम चारों ओर ऐसा हो रहा है कि भैया लेंटर तर हो, लेंटर नहवा दे तू मुझे। बूंद तो ठंड बढ़ने के संकेत हैं। अब हो सकता है ठंड बढ़ जाए, हवा चल रही है बहुत ठंडी ठंडी इस टाइम। बारिश हो रही है आज, हुई तो 30 तारीख होगी सड़कें।